क्या आप मेरे पापा हो? नहीं नहीं। फिर क्या आप मेरे पापा हो? नहीं। फिर क्या आप मेरे पापा हो? अरे हाँ बेटा, मैं ही तेरा पापा हूँ। पापा पापा मैं तुम्हारे लिए रंग का ऊर्जा लेके आया हूँ। क्या आप मेरे मम्मा हो? नहीं। फिर क्या आप मेरे मम्मा हो? हाँ बेटी, मैं ही तेरा मम्मा हूँ। मम्मा मम्मा मैं तुम्हारे लिए रंग का ऊर्जा लेके आया हूँ। तुम क्या मेरे पापा हो? हाँ हाँ, मैं ही तेरा पापा हूँ। पापा पापा मैं तुम्हारे लिए भी रंग का ऊर्जा लेके आया हूँ। लेकिन इसको देने से पहले तुम अगर अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अरे बाप रे, ये तो मेरा पापा नहीं है, भागो।